बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। नाज़रीन किराम, मुझसे अक्सर कैंडिडेट जो है वो जीएचक्यू के जो इंटरव्यू एंड टाइपिंग टेस्ट है उनके बारे में क्वेश्चंस करते हैं, सवालात पूछते हैं। ठीक है कि रिटन टेस्ट देने के कितने दिन बाद टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू का जो कॉल है आती है। ठीक है। सो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ जो मुकम्मल प्रोसेस है आपको बताऊंगा, आपको समझाऊंगा। ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। नाज़रीन हम सबसे पहले मैं आपको जीएचक्यू का जो रिज़ल्ट है उसके बारे में ये बताता चलूँ कि जीएचक्यू का जो रिज़ल्ट है वो किसी भी वेबसाइट पर यानी कि अपलोड या पब्लिश नहीं होता। जैसे दीगर डिपार्टमेंट्स का जो रिज़ल्ट होता है वो यानी कि पब्लिश करता है, वेबसाइट पर अपलोड करता है, लेकिन जीएचक्यू जो है वो अपना जो रिज़ल्ट है वो पब्लिश नहीं करते। ठीक है। सो अब स्टूडेंट इस बारे में जो है सवाल पूछते हैं, अगर जीएचक्यू की जो डिपार्टमेंट है वो रिज़ल्ट पब्लिश नहीं करती, अनाउंस नहीं करती, तो स्टूडेंट को कैसे पता चलेगा? तो मैं आपको ये बताता चलो, जो कैंडिडेट्स मेरिट में आते हैं इंटरव्यू के लिए उनको मैसेज या कॉल जो है करती है डिपार्टमेंट। ठीक है। और जो कैंडिडेट्स मेरिट्स में नहीं आते, लो मेरिट्स में होते हैं, उनको किसी भी किस्म की इत्तला नहीं दी जाती है, न इंटरव्यू के लिए, ठीक है, और न टाइपिंग टेस्ट के लिए। जो कैंडिडेट्स मेरिट में आएंगे उनको जो है वो कॉल करेंगे या मैसेज करेंगे। ठीक है। इंटरव्यू और टाइपिंग टेस्ट के लिए। ठीक है। अब जो है मोस्टली स्टूडेंट जो है इस बारे में पूछते हैं कि रिटन टेस्ट देने के कितने दिन बाद जो है टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू का कॉल आती है। रिटन टेस्ट देने के तकरीबन 5 से लेकर 7 दिन के अंदर अंदर आपको कॉल्स या मैसेज आता है इंटरव्यू के लिए। ठीक है। अब मैं आपको ये बताता चलो, जिन उम्मीदवारों को, ठीक है, कॉल जो है 5 से लेकर 10 दिन के अंदर मौसूल नहीं हुई, ठीक है, या मैसेज मौसूल नहीं हुआ, तो वो ये समझे कि वो लो मेरिट में है। ठीक है। और वो मेरिट में नहीं आए। ठीक है। और जो कैंडिडेट्स टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू के बारे में पूछते हैं, तो इंटरव्यू और टाइपिंग टेस्ट जो है आपका एक यानी कि सेम डे होता है। ठीक है। बस आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगी। ठीक है।